हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है काजल और आप देख रहे हैं एमके इलेक्ट्रॉनिक्स। तो आप देख सकते हो मेरे पास एक पोट्रॉनिक्स कंपनी का एक ब्लूटूथ स्पीकर आया है, जो कि ये अच्छा क्वालिटी का ब्लूटूथ स्पीकर होता है। तो इसका प्रॉब्लम आपको दिखाता हूँ, कहाँ पे प्रॉब्लम है। तो ये देख सकते हो, मैं उसको खोल दिया और ये पहले से ही खोला हुआ था, क्योंकि ये किसी टेक्नीशियन भाई के पास गया था, लेकिन वो उससे हुआ नहीं, तो इसलिए मेरे पास लेके आया बाद में। वैसे ही खोला लेके आया। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक ट्विटर है, जो कि 10 वाट का ट्विटर आप देख सकते हो, 8 ओम्स का 10 वाट। और यहाँ पे देख सकते हो 4 ओम्स का 20 वाट का ये मिड बेस स्पीकर है। और इस बोर्ड का प्रॉब्लम है, यहाँ पे मॉसफेट जला हुआ था एक, और एक मॉसफेट सही था, एक मॉसफेट जला हुआ था पहले से ही। तो ये है बूस्ट ऑफ सर्किट, मतलब जो एम्पलीफायर जो आईसी होता है उसके लिए ये बूस्ट वोल्टेज को 3.7 को बूस्ट करके ये सप्लाई देता है। 12 या तो फिर 14 वोल्ट ऐसा कुछ वोल्टेज देते हैं। लेकिन इस केस में ये बूस्ट ऑफ सर्किट खराब हो गया है और मॉसफेट शॉर्ट हो गया था, इसीलिए ऐसा हो रहा है। इसीलिए ऑन ही नहीं हो रहा था ये। और आप देख सकते हो यहाँ पे मॉसफेट ये सही है। तो ये मॉसफेट को पहले ओपन करेंगे, क्योंकि ये मॉसफेट का ज़रूरत नहीं है मेरे को, ये बाद में मैं यूज़ कर लेंगे इसको। तो आप देख सकते हो मॉसफेट मैंने खोल लिया इसको, क्योंकि ये मॉसफेट सही था। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो ये 3.7 वोल्ट बैटरी है, और मैं 2 मॉड्यूल लगाऊंगा इसमें, और दोनों को एक साथ पैरेलल कनेक्शन कर लूँगा। तो आपको दिखाता हूँ कैसे कनेक्शन करना होगा। तो ये 12 वोल्ट आउटपुट होता है, 3.7 वोल्ट से 12 वोल्ट आउटपुट। दोनों को मैं एक भी यूज़ कर सकता हूँ, लेकिन इसमें इतना एम्पियर नहीं देगा ज़्यादा से ज़्यादा। तो इसलिए मैं दोनों को पैरेलल कनेक्शन कर लूँगा, मतलब प्लस के साथ प्लस, माइनस के साथ माइनस, और इनपुट में भी प्लस के साथ प्लस और माइनस के साथ माइनस। आप देख सकते हो मैं से कैसे कनेक्शन कर लिया इसको। इनपुट दो है, प्लस माइनस, और आउटपुट एक ही है, क्योंकि इसका ग्राउंड कॉमन है। तो ग्राउंड नहीं चाहिए मेरे को, सिर्फ प्लस का वोल्टेज चाहिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे वोल्टेज है, क्योंकि मैं पहले भी उसका जो ओरिजिनल मॉसफेट था उसको भी लगाया, लेकिन उसका जो ड्राइव आईसी था वो ख़राब हो गया है, तो इसलिए काम नहीं कर रहा था। तो इसलिए मेरे को बूस्ट अप सर्किट चाहिए, तो यही मैं बूस्ट अप सर्किट लगाया, जो कि मार्केट में सस्ता भी मिलता है ये। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एलईडी ग्लो गया है, जो कि 3.7 वोल्ट देने से यहाँ पे 12 वोल्ट आउटपुट आता है। तो आपको वोल्टेज चेक करा के भी दिखाता हूँ। देख सकते हो ग्राउंड और एक 11.9597 ऐसा कुछ वोल्टेज आ रहा है, जो कि 12 वोल्ट ही है। और दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मैं जो वोल्टेज है, पहले इसको ब्लूटूथ जो होता है इसको ऑन कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो ऑन हो गया है, क्योंकि ये ऑन हो रहा था लेकिन इसमें कोई साउंड टाउंड कुछ भी नहीं आ रहा था, सिर्फ ऑन होके कनेक्ट हो रहा था लेकिन साउंड नहीं आ रहा था, क्योंकि इसमें जो एम्पलीफायर सर्किट जो आईसी होता है उसमें कोई वोल्टेज से नहीं जा रहा था, तो कैसे ऑन होगा। सिर्फ 3.7 वोल्ट से ब्लूटूथ ऑन हो रहा था। तो आप देख सकते हो यहाँ पे 12 वोल्ट दे दिए मैंने, और यहाँ से आईसी होके ये एम्पलीफायर आईसी में चला जाता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे 12 वोल्ट होके यहाँ से आके ये आईसी में, नीचे से आप देख सकते हो यहाँ पे ट्रैकिंग आके आईसी में आ रहा है, दोनों आईसी पे आ रहा है, ये दोनों आईसी पे आ रहा है वोल्टेज। तो आप देख सकते हो ये क्लास डी आईसी है। तो अभी आपको वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पे 3.7 वोल्ट, और आप देख सकते हो आउटपुट में वोल्टेज कितना है। यहाँ पे 3.7 और आउटपुट में 11.97, जो कि ओके है।
तो अभी आपको चेक करा के दिखाता हूँ। ऑन तो अभी नहीं हुआ है, ये पावर बटन दबाने से ऑन हो जाता है। लेकिन इस केस में आप देख सकते हो जब भी मैं 3.7 वोल्ट लगा दूंगा तो उस टाइम ये जो बूस्ट कन्वर्टर है ये ऑन होके रहेगा। 12 वोल्ट एनी टाइम ये जो एम्पलीफायर आईसी है उसमें आ रहा है। तो इस केस में बैटरी ज़्यादा देर तक नहीं रहेगा। अगर आप पावर ऑफ करके भी रखोगी तो ये बैटरी ख़त्म हो जाएगा धीरे धीरे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो मॉसफेट यहाँ से निकल लिया मैंने, वही मॉसफेट को अभी काम पे ले लूँगा। यही मॉसफेट से, ये एन चैनल मॉसफेट है, इसी मॉसफेट से ग्राउंड को मैं ऑन ऑफ करूँगा। जो इसका जो 3.7 वोल्ट का जो ग्राउंड है उसके साथ आप देख सकते हो कनेक्शन कर दिया मैंने, सोर्स के साथ कनेक्शन कर दिया ग्राउंड को। क्योंकि ये एन चैनल मॉसफेट है इसलिए ग्राउंड को ऑफ ऑन करना होगा। अगर पी चैनल मॉसफेट होता तो 3.7 वोल्ट को ऑन ऑफ करना होता। तो आप देख सकते हो यहाँ पे 3.8 वोल्टेज आ रहा है, लेकिन इस केस में यहाँ पे 2 वोल्ट आ रहा है, आप देख सकते हो। लेकिन जब मैं लोड डालूंगा इसमें, ये बूस्ट कन्वर्टर का लोड डाल दूंगा तो उस टाइम वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा। आप मॉसफेट का तो काम जानते हो क्या काम करता है। ये ऑन ऑफ करता है वोल्टेज को ट्रिगर करने से। अगर गेट में मैं कुछ वोल्टेज दे दूंगा तो गेट में आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ देर बाद वोल्टेज ड्रॉप हो जाएगा। अभी देख सकते हो मैं जब मैं लगा दिया ग्राउंड का वोल्टेज, अभी हाथ लगा दूंगा तो वोल्टेज एकदम जीरो हो जाएगा। आप देख सकते हो 0.2 ऐसा करते करते जीरो हो जाएगा। यहाँ पे जो मॉसफेट है उसके साथ उसका जो गेट पिन है उसके साथ एक रेजिस्टर लगा के, तो आप देख सकते हो 2x2 के रेजिस्टर मैंने ले लिया। उस गेट के साथ एक 3.7 वोल्ट जो कि पावर ऑन होने के साथ साथ 3.7 वोल्ट आता है उसके साथ कनेक्ट करना होगा ये गेट पिन को रेजिस्टर के माध्यम से, तो ही काम करेगा ठीक ठाक। तो अभी देख सकते हो यहाँ पे एक जो आईसी है जो कि आपका जो पहले वाला जो ड्राइव आईसी था मॉसफेट का बूस्ट कन्वर्टर का, उसमें आप देख सकते हो यहाँ पे पावर ऑन होने के साथ साथ एक 3.7 वोल्ट आता है। वही वोल्टेज हम इस मॉसफेट का गेट में दे देंगे जो कि रेजिस्टर के साथ। तो अभी इस मॉसफेट को थोड़ा सीधा कर लेते हैं ताकि ये रेजिस्टर लगाने के लिए सुविधा हो। और दोस्तों अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक शेयर कमेंट कर दो, क्योंकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए नया नया वीडियो लाता हूँ। तो अभी देख सकते हो मॉसफेट को थोड़ा सीधा कर लेते हैं ताकि ये रेजिस्टर लगाने के लिए आसानी हो। तो यहाँ पे लगा लेते हैं। सोर्स पिन के साथ ग्राउंड कनेक्शन करना होगा और गेट पिन के साथ आप 3.7 वोल्ट जहाँ पे आता है उसी जगह पे आपका रजिस्टर के साथ कनेक्शन करना होगा गेट पिन के साथ। और ड्रेन पिन के साथ आपका जो बूस्ट कन्वर्टर जो होता है और बूस्ट कन्वर्टर का जो ग्राउंड होता है उस पिन को आप ड्रेन पिन के साथ कनेक्ट करना होगा। आप देख सकते हो मैं कैसे कनेक्ट कर रहा हूँ। ये सोर्स पिन कनेक्ट कर रहा हूँ मैं ग्राउंड के साथ मॉसफेट का। अगर आपको समझ में नहीं आया तो मेरे को कमेंट कर सकते हो, मैं बता दूंगा कैसे कनेक्शन किया मैंने, और देखा तो दे ही रहा हूँ। तो आप देख सकते हो। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैं सोल्डरिंग कर रहा हूँ गेट पिन के साथ रजिस्टर। और यहाँ पे एक पीएफ कैपेसिटर है जो कि एक सिरा इसका 3.7 वोल्ट, जब मैं पावर ऑन करता हूँ उस टाइम इसमें 3.7 वोल्ट आ जाता है, और जब मैं पावर ऑफ कर देता हूँ तो इसमें ग्राउंड 0 होता है, 0 वोल्ट हो जाता है। तो इसीलिए मैं यहाँ पे ही कनेक्ट कर रहा हूँ। और आप देख सकते हो ड्रेन पिन के साथ ये जो बूस्ट कन्वर्टर है उसका ग्राउंड कनेक्शन कर रहा हूँ ताकि ये ग्राउंड को ऑन ऑफ करे बूस्ट कन्वर्टर का। आप देख सकते हो कोई भी कनेक्शन नहीं आ रहा है। जब मैं यहाँ पे पावर ऑन कर दूंगा उस टाइम देख सकते हो दोनों के ब्लूटूथ भी ऑन होगा और जो बूस्ट कन्वर्टर का 12 वोल्ट है वो भी आ जाएगा। तो आप देख सकते हो कैसे कनेक्शन कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हो वोल्टेज भी आ गया है ओके एकदम, और यहाँ पे 3.7 वोल्ट भी आ गया है। और दोस्तों ये जो ब्लूटूथ स्पीकर है इसका
कॉस्ट भी ज़्यादा है, 2 से 3 हज़ार के बीच में आता है, इसलिए इसको इतना रिपेयर कर रहा हूँ। नहीं तो अगर 200-400 रुपये का जो आता है वो होता तो उसको रिपेयरिंग ही नहीं करते, एकदम नया ले लेते, वही सही था। तो आप देख सकते हो गया है। तो अभी इसको लाइन देके चेक करते हैं ऑडियो आता है कि नहीं। तो अभी ऑन कर देते हैं। तो आप देख सकते हो ऑन हो गया है और साउंड भी आ गया है। अभी सॉन्ग लगा के बाद में चेक करेंगे। अभी ओके हो गया है एकदम। अभी कैबिनेट में फिट करेंगे। और मैं कुछ गाना बजा के चेक किया, ये मॉड्यूल ज़्यादा हीट भी नहीं होता है, क्योंकि इसमें 2 मॉड्यूल लगा हुआ है, तो उतना हीट भी नहीं होता है। पहले मैं एक लगा के चेक किया तो फुल वॉल्यूम में थोड़ा थोड़ा हीट हो रहा था। अभी जब मैं 2 मॉड्यूल पैरेलल में कनेक्शन कर दिया तो उतना हीट नहीं हो रहा है, तो सही है। और मैं गाना बजा के बहुत देर तक चेक किया, सही है। तो अभी देख सकते हो इसमें कैबिनेट में मैंने फिट कर लिया मदरबोर्ड को। तो अभी इसमें जितना भी नाट है लगा लेते हैं स्क्रू को ठीक से, क्योंकि मदरबोर्ड के साथ ही यहाँ पे स्क्रू लगा हुआ है। नहीं तो अगर स्क्रू नहीं लगाओगे तो स्विच, अब जो पीछे वाला स्विच है वो दबाओगी तो ये मदरबोर्ड नीचे आ जाएगा, स्विच उतना काम नहीं करेगा ठीक से। और इसके साथ भी ये जो चार्जिंग है पिन वो भी कनेक्शन किया हुआ है, तो इसको नाट के साथ लगाना ज़रूरी है। और मेरे पास ऐसे खुला हुआ आया था, तो आपको मैं ऐसे ही दिखाया कि किसी कौन सा कंपनी का है, क्योंकि किसी टेक्नीशियन भाई ने कोशिश किया लेकिन हुआ नहीं इसमें। तो बाद में मैंने सोचा इसको मॉड्यूल लगा के चेक करते। तो मैं बड़ा वाला जो मॉड्यूल आता है, वो जो एडजस्ट जो बूस्ट कन्वर्टर या तो फिर बक कन्वर्टर आता है बड़ा वाला, वो मैंने चेक किया। एडजस्ट किया हुआ जो वोल्टेज एडजस्ट होता है उसमें ये काम नहीं कर रहा था, बड़ा बड़ा वाला मॉड्यूल, लेकिन काम नहीं कर रहा था उसमें। मैंने चेक किया, अगर एक वॉल्यूम पे आप स्लो वॉल्यूम पे चलाओगी तो काम करेगा, जब आप ज़्यादा वॉल्यूम थोड़ा दो दोगी तो एकदम बंद हो रहा था। तो इस केस में ऐसा नहीं हो रहा है, ये छोटा वाला जो मॉड्यूल है ये अच्छे से वर्क कर रहा है। तो दोस्तों अभी तक मेरा वीडियो देख रहे हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और लाइक शेयर कमेंट कर देना, तो कुछ आपको सीखने को लिए मिलेगा नया नया इनोवेशन। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने बैटरी को सेट कर दिया, और इसका साउंड क्वालिटी भी बढ़िया है, क्योंकि ये 20 वाट का ये ब्लूटूथ स्पीकर है। तो आप देख सकते हो अभी पूरा नाट लगा के सेट करना होगा इसमें। अभी इसमें कैप लगाना होगा, बैटरी का कैप। और इसी के साथ ये जो आपका मॉड्यूल है इसको भी सेट करना होगा एक साइड में, नहीं तो ये अगर किसी के साथ टच हो जाए तो प्रॉब्लम हो सकता है, आपका जो मॉड्यूल है वो जल सकता है। दो छोटा छोटा मॉड्यूल ये आप लोगों के लिए बहुत काम आता है, क्योंकि अब जब कभी कभी ऐसा होता है जो आपका घर में राउटर होता है, वाईफाई का जो राउटर होता है उसको भी चला सकते हो 3.7 वोल्ट से। इसको इस जो छोटा मॉड्यूल है, एक मॉड्यूल के साथ आप राउटर भी चला सकते हो। और भी बहुत काम है। और आपका बैटरी अगर अच्छा है, 3.7 वोल्ट जो भी बैटरी है अच्छा होगा तो बैकअप भी बहुत देता है ये राउटर के लिए। कि कभी कभी ऐसा होता है किसी किसी गांव पे लाइन नहीं रहता है, बिजली नहीं रहता है, उस टाइम ये बैकअप दे देगा आपको ये सिस्टम। तो अगर आप कमेंट कर दोगे तो मैं ऐसा एक वीडियो बना दूंगा जो राउटर चलाने के लिए
सही हो। अगर लाइन रहे नहीं रहे तो आपका राउटर चल जाएगा। ये और भी काम पे आएगा आपका, जहाँ पे वोल्टेज ज़्यादा चाहिए, थोड़ा वोल्ट ज़्यादा चाहिए, या तो फिर 3.7 वोल्ट बैटरी से आप अगर कोई भी 12 वोल्ट का एलईडी लाइट जलाना चाहते हो तो ये आप लोगों के लिए सही है जो मॉड्यूल है। और इसका कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं है, 40 से 50 रुपये के बीच में आता है ये जो मॉड्यूल आता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने कनेक्शन कर दिया। अभी स्पीकर, बड़ा वाला जो स्पीकर है उसको लगाऊंगा। तो आप देख सकते हो इसका जैक नीचे है। तो इसको लगाने में बहुत दिक्कत हो रहा है। और इसको पूरा सेट करके आपको साउंड भी सुनाऊंगा कैसे साउंड आ रहा है, और फुल साउंड देके भी दिखाऊंगा आपको। कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है इसमें। मैं बहुत देर तक बजाया और अच्छे से वर्किंग कर रहा था ये। और दोस्तों ये जो मॉसफेट गया हुआ है, ये मॉसफेट और भी जो छोटा छोटा आपका ब्लूटूथ स्पीकर होता है उसमें भी रहता है। कभी कभी ऐसा में ज़्यादा चला जाता है, तो उस केस में आपका 7 वोल्ट भी होता है। कभी कभी आपका 7 वोल्ट का होता है, 12 वोल्ट का होता है, और 5 वोल्ट का भी होता है मॉसफेट लगा हुआ बूस्ट कन्वर्टर, क्योंकि उसमें वाट के हिसाब से वो वोल्टेज आता है। तो इस केस में 12 वोल्ट है। कभी कभी ऐसा है 7.4 वोल्ट ऐसा कुछ वोल्टेज भी होता है, 8 वोल्ट ऐसा कुछ वोल्टेज भी होता है। जो एम्पलीफायर आईसी लगा हुआ होता है उसके हिसाब से वोल्टेज होता है। उस केस में भी आप ये जो छोटा वाला मॉड्यूल है उसको यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसमें ऑप्शन दिया हुआ है, 2 पिन लगा हुआ होता है, ए और बी। उसमें आप अगर एक सोल्डरिंग ओपन कर दोगी तो उसमें 8 वोल्ट आ जाएगा, और अगर सोल्डरिंग को लगा दोगी तो 12 वोल्ट आ जाएगा। और अगर दोनों सोल्डरिंग को ओपन कर दोगी, ए और बी दोनों को ओपन कर दोगी, तो उसमें उस केस में 5 वोल्ट आ जाएगा, 3.7 वोल्ट से 5 वोल्ट। तो आप देख सकते हो कैसे फिटिंग करते हैं इसको। तो मैंने फिटिंग कर दिया, तो आप देख सकते हो ऑन हो गया है, अभी साउंड आ गया है, और पावर लाइट भी आ गया है। तो आपको साउंड लगा के सुनाता हूँ, तो आप साउंड सुन सकते हो कैसे साउंड आ रहा है। आप देख सकते हो एकदम बढ़िया हेवी बेस आ रहा है इसमें। तो आप देख सकते हो एकदम ओके साउंड, बढ़िया क्वालिटी का साउंड आ रहा है, और फुल साउंड भी देने से कोई भी प्रॉब्लम नहीं आ रहा है, साउंड ओके है एकदम। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो ऐसे ही देखते रहिए, मेरे साथ रहिए। थैंक यू। ओके।